यार आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, जैसे जो आसाम के इस वक्त हालात है ना, बहुत बहुत बुरा है। तो ठीक है, जैसे आप लोगों ने जंतर मंतर के लिए इतने सारे वीडियोस बनाए, इतने सारे सपोर्ट किए, सब लोगों ने जहाँ जहाँ से हो सके वहाँ से सपोर्ट किए लोग, तो वैसे ही हमारा आसाम के लिए कम से कम एक एक वीडियो तो बनता है। क्योंकि अभी जो हालात है आसाम का, और हर साल यही हालात होते हैं, हम झेलते हैं, लेकिन वहाँ पे ये सब देखने कोई नहीं आता। तो ना कोई सेलिब्रिटी आता है, ना कोई नेता आता है, ना प्रधानमंत्री आता है। तो प्लीज़ हमारे आसाम के लिए एक एक वीडियो जरूर बनाएं। ठीक है, थैंक यू सो मच।